नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube चैनल मेडिसिन ज्ञान में। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है कफारी मधु। ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक कफ सिरप है और इसका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही बढ़िया है। इसमें आपका जूफा, जायफल, लौंग, कई ऐसे बेहतरीन कॉम्बिनेशन से बनाया हुआ कफ सिरप है जो आपकी खांसी और गले की जो समस्याएं हैं, गले में खराश और खांसी में बलगम और सांस लेने में दिक्कत, कई बार आपने देखा होगा कि जो गला बलगम से जकड़ जाता है और सांस लेने में दिक्कत होती है, या और भी जो ड्राई कफ हो या एलर्जी कफ हो, तो अगर आप कोई एलोपैथिक कफ सिरप लेते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपको आलस आता है, नींद आती है और क्या नाम है, कई बार उसके आप हैप्चुअल हो जाते हैं। ठीक है, तो इसको आप लोगे तो ऐसी कोई समस्या नहीं है। आपको कोई भी एज ग्रुप का पर्सन इसको इस्तेमाल कर सकता है। इसमें कोई ऐसा हानिकारक तत्व नहीं है जो किसी तरह की हानि पहुंचाए, और ये काफ़ी अच्छा कफ सिरप है। और तो आयुर्वेदिक कॉम्बिनेशन है, तो अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकती है प्रेगनेंसी के दौरान खांसी में। और ये काफ़ी बेहतर कफ सिरप है और इसका MRP है 70 रुपये 100 ml का। ये गौमुख फार्मास्यूटिकल्स का आता है। इसका जो कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा सा ऐसा है कि मिंट टाइप का, जो इसमें मैं कुछ मिंट डाला गया है, तो जो इसे आप पीते हैं तो थोड़ा सा कूलिंग का भी थोड़ा एहसास होता है, जिससे कि जो बलगम है और गले में जो खांस के गला जकड़ गया है, तो उसके लिए भी काफ़ी बेहतर है। तो ये कफारी मधु है इसका नाम, और ये जो इसका रिजल्ट आपको, हाँ, यकीन मानिए काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिलेगा और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक बार इसको ट्राई जरूर कीजिए। इसका नाम है कफारी मधु, और ये किसी भी घर में किसी भी एज ग्रुप का पर्सन, यानी कि आपका 2-3 साल, 5 साल, 10 साल या कोई भी ओल्ड एज पर्सन हो, इसको आराम से इस्तेमाल कर सकता है, बेझिझक से इस्तेमाल कर सकता है। इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। काफ़ी अच्छा कफ सिरप है, ट्राई कीजिए और अपनी जो खांसी की समस्याएं हैं उससे छुटकारा पाइए। और ये 25 ईयर पुरानी कंपनी है। 25 ईयर, कोई छोटा मोटा नया ब्रांड नहीं है, कोई नया ब्रांड है, काफ़ी पुराना ब्रांड है ये। मैं आपको उसकी बोतल अंदर से दिखा देता हूँ। ये देखिए, क्या बात है। गौमुख फार्मास्यूटिकल्स का पूरा आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छा है। इसमें लिखा भी है चिल्ड्रंस के लिए आधा चम्मच, ठीक है, और उसके लिए दिन में 3 बार, और बड़ों के लिए 2 से 3 चम्मच दिन में 3 बार, और बाकी एज डायरेक्ट बाय अ फिजिशियन। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप किसी और विषय में कुछ और जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।